अगर आप भी मोमोज के दीवाने हो और रोहिणी सेक्टर 11 के आसपास रहते हो तो लाइफ इज सॉर्टेड फॉर यू, क्योंकि मोमो मिया लाया है आपके लिए वेराइटीज ऑफ मोमोज एंड वो भी अफोर्डेबल प्राइसेस पे। और सिर्फ मोमोज ही नहीं, काठी रोल, मंचूरियन, नूडल्स, पिज्जा, पास्ता, यू नेम इट, यू हैव इट। सबसे पहले मैंने इनका ट्राई करा मोमो प्लेटर, जिसमें थे 14 पीसेस, 7 टाइप्स ऑफ मोमोज, 2 पीसेस ईच, और इसका प्राइस था 250 रुपीज। इसके अलावा मैंने ट्राई करा था इनका चिकन काठी रोल, मंचूरियन विद नूडल्स, चिकन बर्गर, एवरीथिंग वाज रियली गुड। एंड एट लास्ट वी ट्राइड देयर वेज स्मोक मोमोज, जिसके आउटर लेयर में था स्मोकी फ्लेवर, एंड आफ्टर दैट यू विल एंजॉय द गुडनेस ऑफ वेजीज एंड लिक्विड चीज। टू नो मोर अबाउट द डिफरेंट ऑफर्स दे आर रनिंग एट देयर आउटलेट, यू कैन चेक द कैप्शन बिलो।